हेलो फ्रेंड्स, आप सभी का सालूस फूड कॉर्नर में स्वागत है। आज हम मोस्ट पॉपुलर इंडो चाइनीज रेसिपी चाइनीज भेल बनाएंगे, जिसे बनाना बहुत ही आसान है। अगर आप नूडल्स खाना पसंद करते हैं तो इस रेसिपी को एक बार जरूर ट्राई करें। तो चलिए चाइनीज भेल बनाना शुरू करते हैं। चाइनीज भेल बनाने के लिए मैंने यहाँ पे नूडल्स लिया है। 1 चम्मच सेजवाइन सॉस। सेजवाइन सॉस की रेसिपी आपको जाननी है तो डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक दे दिया है। 1 चम्मच टोमेटो सॉस, 1 चम्मच सोया सॉस, 2 चम्मच तेल, नमक स्वाद अनुसार, बारीक कटा हुआ लहसुन और हरी मिर्च, 1 चम्मच नींबू का रस। नींबू का रस की जगह आप विनीगर भी यूज़ कर सकते हैं। पतले और लंबे स्लाइसेस में कटा हुआ गाजर, शिमला मिर्च, पत्ता गोभी, बारीक कटा हुआ हरा धनिया, स्लाइसेस में कटा हुआ प्याज। तो सबसे पहले हम नूडल्स को बॉईल कर लेंगे। यहाँ पे कटोरी में मैंने पानी गर्म होने चढ़ा दिया है। इसमें हम 1 चम्मच तेल डाल देंगे और करीब 1 छोटी चम्मच नमक, और इसमें नूडल्स भी डाल देंगे। और हाई फ्लेम में करके हम नूडल्स को बॉईल कर लेंगे। इसे बहुत ज़्यादा बॉईल नहीं करना है। करीब 4 से 5 मिनट मैंने हाई फ्लेम में नूडल्स को बॉईल कर लिया है। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे। बॉइल्ड किए हुए नूडल्स को हम इस तरह से निकाल लेंगे और फिर इसे ठंडे पानी से धो लेंगे। जब तक नूडल्स से पानी अच्छे से निकल जाती है, एक पैन में हम तेल गरम होने चढ़ा देते हैं। एक पैन में मैंने तेल गरम होने चढ़ा दिया है। तेल को अच्छे से गरम कर लें। तेल अच्छे से गरम हो गई है। अब हम इसमें बॉइल्ड नूडल्स डाल देंगे। हाई फ्लेम में हम नूडल्स को गोल्डन ब्राउन होने तक डीप फ्राई कर लेंगे। बीच बीच में पलटते हुए नूडल्स को हम गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेंगे। आप देख सकते हैं नूडल्स का कलर गोल्डन ब्राउन कलर का हो गया है और ये अच्छे से क्रिस्पी भी हो गई है। अब हम इसे निकाल लेंगे। इसी तरह से बाकी के नूडल्स भी हम फ्राई कर लेते हैं। पैन से एक्स्ट्रा तेल निकाल दें और इसमें करीब 1 चम्मच तेल रहने दें। पैन में मैंने करीब 1 चम्मच तेल रहने दिया है। हम यहाँ सब्जियों को 1 से 2 मिनट फ्राई कर लेंगे। अगर आप चाइनीज़ भेल में कच्ची सब्जियाँ खाना पसंद करते हैं तो फिर इसे फ्राई ना करें। तेल में डालेंगे हम बारीक कटा हुआ लहसुन और हरी मिर्च, और इसमें डाल देंगे स्लाइसेस में कटा हुआ प्याज। इसी में हम डाल देंगे गाजर, शिमला मिर्च और पत्ता गोभी। सभी को अच्छे से मिला लें और इसे हाई फ्लेम में 1 से 2 मिनट फ्राई कर लें, जिससे सब्जियों का कच्चापन निकल जाए। अब हम इसमें डाल देंगे स्वाद अनुसार नमक। नमक हमें यहाँ ज़्यादा नहीं लेना है क्योंकि सोया सॉस
टोमेटो सॉस और सेजवाइन सॉस में नमक होती है, इसीलिए हम इसमें थोड़े से ही नमक डालेंगे। अब इसमें हम डाल देंगे टोमेटो सॉस, सोया सॉस, सेजवाइन सॉस और सबको अच्छे से मिला लें। इसी में हम डाल देंगे नींबू का रस, करीब 1 से 2 मिनट हो गया है। सारी सब्जियों से और सॉसेस से स्मेल भी बहुत अच्छी आ रही है। अब हम फ्लेम को बंद कर देंगे। फ्लेम बंद करने के बाद हम इसे करीब 4 से 5 मिनट ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। करीब 4 से 5 मिनट हो गया है और सब्जियां भी अच्छे से ठंडी हो गई है। अब नूडल्स को हम हाथ से हल्का सा क्रश कर लेंगे। अब एक मिक्सिंग बाउल में हम फ्राइड नूडल्स को डाल देंगे। नूडल्स बहुत ही क्रिस्पी लग रही है। अब हम इसमें सब्जियों को मिला देंगे। और नूडल्स और सारी सब्जियों को अच्छे से मिक्स कर लेंगे। चाइनीज भेल को हम सर्विंग प्लेट में निकाल लेंगे और इसे हरा धनिया या फिर स्प्रिंग ऑनियन से गार्निश कर लें। चाइनीज भेल बनकर बिल्कुल तैयार है। मैंने यहाँ पे कच्ची सब्जियों को थोड़ा फ्राई कर लिया है। अगर आप कच्ची सब्जियाँ खाना पसंद करते हैं तो फिर फ्राइड नूडल्स में सारे सॉसेस और कच्ची सब्जियाँ डालकर मिक्स कर लें। जैसे भी बनाए चाइनीज भेल की ये रेसिपी आपको अच्छी लगेगी। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में एक नई रेसिपी के साथ। अगर ये रेसिपी हमारी आपको अच्छी लगी है तो वीडियो के नीचे लाइक का बटन है, उसे लाइक करें। रेड आइकन में सब्सक्राइब का बटन है, उसे सब्सक्राइब करें और बेल आइकन में जरूर क्लिक करें, जिससे हमारे लेटेस्ट वीडियो की सारी नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। और मेरी इस रेसिपी को अपने दोस्तों और फैमिली के साथ शेयर करें।